Hello, dear student. I am Shahid. Today, I would like to explain about the mechanism of opening and closing of stomata. Mechanism of opening and closing of stomata. So there are various theory has been proposed by the scientists to explain the mechanism of opening and closing of stomata. So yahan pe jo do main theory hain jo ke stomata ki opening and closing ke mutalliq hain, to usme hamare paas jo first theory hai wo hai starch sugar theory aur dusri hamare paas jo theory hai wo hai theories of potassium ion. So first of all, we are going to discuss about the theory about the opening and closing of stomata, that is starch sugar theory. Ya phir is theory ko hum theory of starch sugar conversion ka bhi naam dete hain. Ab is theory ke mutabik jo stomata hain wo day time jo wo kya honge, wo open honge. Stomata day time open honge aur night time stomata jo hain wo close honge. Ab opening and closing of stomata jo hai ye depend karti hai osmotic pressure of guard cell ke upar. The opening and closing of stomata depend upon the osmotic pressure of guard cell ke upar. Ab hum actual mechanism of opening and closing of stomata ki baat karenge according to this mechanism. So first of all, we are going to discuss about the structure of the stomata. So jab hum stomata ki structure ki baat karte hain, to hamare paas jo stomata hai wo do kidney shaped guard cell ke upar mishtamal hote hain. Stomata do kidney shape guard cell ke upar mishtamal hote hain. Ab is two kidney shape guard cell mein ye hamare paas ek guard cell hai aur ye hamare paas dusra guard cell hai. Ab is guard cell mein do tarah ki layer hoti hai. Ek hamare paas ye outer peripheral layer hoti hai aur dusri hamare paas jo wo inner thick layer hoti hai. Ab is guard cell ki ye jo outer peripheral thin layer jo hoti hai ye permeable in nature hoti hai, aur jabki inner jo thick layer hoti hai ye impermeable in nature hoti hai. Ab is guard cell ke andar yahan pe is wall ki inner side pe guard cell ki membrane hogi jisko hum kiska naam denge, cell membrane ka naam denge. अब यहाँ पे हर गार्ड सेल के अंदर हमारे पास न्यूक्लियस भी होगा, यहाँ पे न्यूक्लियस भी होगा और यहाँ पे हमारे पास क्लोरोप्लास्ट भी होगा. सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो होगा वो क्लोरोप्लास्ट होगा. अब यहाँ पे इसके अंदर दूसरे सेल ऑर्गेनेल्स भी जो है वो मौजूद होंगे, क्योंकि जो स्टोमेटा हैं ये एक्चुअली हमारे पास ये एक मॉडिफाइड फॉर्म है पेरेन्काइमेटिक सेल की, और पेरेन्काइमेटिक सेल इज कंसिडर द लिविंग सेल. अब ये जो हमारे पास गार्ड सेल हैं, इन गार्ड सेल के सराउंडेड में कुछ स्पेशलाइज एपिडर्मल सेल होते हैं और इन स्पेशलाइज एपिडर्मल सेल को हम सब्सिडी सेल का नाम देते हैं, ये हमारे पास आगे सब्सिडी सेल.
इनको हम सब्सिडरी सेल का नाम देते हैं। अब यहाँ पे हम ओपनिंग एंड क्लोजिंग ऑफ स्टोमेटा की बात करते हैं, तो ड्यूरिंग डे टाइम इन द प्रेजेंस ऑफ सनलाइट, ड्यूरिंग डे टाइम इन द प्रेजेंस ऑफ सनलाइट इस गार्ड सेल के अंदर क्लोरोप्लास्ट के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड और प्लस वाटर, कार्बन डाइऑक्साइड प्लस वाटर ये एक दूसरे के साथ रिएक्ट करेंगे, तो इनके रिएक्ट करने के नतीजे में ग्लूकोज बनेगा। क्या बनेगा? ग्लूकोज बनेगा। अब ये जो ग्लूकोज की जो सब यूनिट होगी ये ग्लाइकोसिडिक लिंकेज के जरिए कन्वर्ट हो जाएंगी इनटू किसके अंदर, स्टार्च के अंदर, इनटू स्टार्च के अंदर। तो जू ही स्टार्च के अंदर, अब ड्यूरिंग डे टाइम जो कार्बन डाइऑक्साइड होगा वो कार्बन डाइऑक्साइड इस गार्ड सेल के अंदर जो है वो क्या होगा, क्या होगी, इंटर होगी। तो जू ही एटमोसफेयर से कार्बन डाइऑक्साइड इस गार्ड सेल के अंदर इंटर हो रही है, तो इसके नतीजे में इस गार्ड सेल की जो पीएच होती है वो पीएच इंक्रीज हो जाती है। तो जब गार्ड सेल की पीएच होगी वो इंक्रीज होगी, तो इट्स इस हाई रेंज ऑफ पीएच के ऊपर एक एंजाइम जिसको हम फास्फोराइलेज एंजाइम का नाम देंगे। अब ये जो फास्फोराइलेज एंजाइम जो होगा ये इस हाई रेंज ऑफ पीएच के ऊपर एक्टिवेट होके इस स्टार्च को दोबारा कन्वर्ट कर देगा इनटू किसके अंदर, ग्लूकोज के अंदर। तो जब स्टार्च दोबारा ग्लूकोज के अंदर कन्वर्ट हो जाएगी तो इसके नतीजे में गार्ड सेल के सेल सेप के अंदर या सॉल्यूशन के अंदर सॉल्यूट की कंसंट्रेशन जो होगी वो इंक्रीज हो जाएगी या बढ़ जाएगी। तो जब इसके अंदर सॉल्यूट की कंसंट्रेशन बढ़ जाएगी या इंक्रीज हो जाएगी तो इसके नतीजे में गार्ड सेल का ऑस्मोटिक प्रेशर और प्रेशर डेफिशिएंट जो होगा वो क्या होगा, वो इंक्रीज होगा। तो जब इस गार्ड सेल का प्रेशर डिफियन डेफिशिएंट और ऑस्मोटिक प्रेशर इंक्रीज हो जाएगा तो इसके नतीजे में ये जो सराउंडिंग में एपिडर्मल सेल होंगे या सब्सिडरी सेल जो होंगे इन सब्सिडरी सेल से एग्ज ऑस्मोसिस एंड ऑस्मोसिस के जरिए वाटर जो होगा वो इस गार्ड सेल के अंदर इंटर होगा। तो जब गार्ड सेल के अंदर एंड ऑस्मोसिस के जरिए वाटर सराउंडेड सब्सिडरी सेल से गार्ड सेल के अंदर इंटर होगा तो इसके नतीजे में ये जो गार्ड सेल होंगे ये टर्जर्ड हो जाएंगे और यहाँ पे इस गार्ड सेल की ये जो आउटर पेरिफेरियल थिन वॉल होगी इसके ऊपर एक प्रेशर एग्जर्ट होगा और इसके ऊपर प्रेशर एग्जर्ट होने की वजह से ये जो गार्ड सेल की आउटर थिन वॉल होगी ये बाहर की तरफ या पेरिफेरल रीजन की तरफ जो वो स्ट्रेच हो जाएगी जिसके नतीजे में स्टोमेटा जो होंगे वो ओपन हो जाएंगे। अब ये तो हमारे पास कंडीशन थी डे टाइम की कि डे टाइम में कैसे जो वो स्टोमेटा क्या हो जाते हैं, ये ओपन हो जाते हैं। अब यहां पे हम नाइट टाइम की बात करते हैं, अब रात के वक्त नाइट टाइम में हमारे पास जो लाइट होती है लाइट की गैर मौजूदगी में अब इस गार्ड सेल के अंदर मौजूद जो ग्लूकोज होता है वो ग्लूकोज होता है वो कन्वर्ट हो जाता है इनटू किसके अंदर, स्टार्च के अंदर। अब यहाँ पे कैसे जो है वो ग्लूकोज स्टार्च के अंदर जो है वो कन्वर्ट होता है, तो ड्यूरिंग नाइट टाइम जब लाइट जो है वो मौजूद नहीं होती तो उस दौरान कार्बन डाइऑक्साइड और प्लस ये एक दूसरे के साथ रिएक्ट करके इन द एब्सेंस ऑफ सनलाइट ये एक एसिड बनाएंगे और इस एसिड को हम नाम देंगे कार्बोनिक एसिड का नाम देंगे। और जो ही गार्ड सेल के अंदर लाइट की गैर मौजूदगी में रात के वक्त कार्बोनिक एसिड बनेगा तो इस कार्बोनिक एसिड की फॉर्मेशन की वजह से गार्ड सेल की जो पीएच होगी वो लोअर हो जाएगी। तो जो ही गार्ड सेल की पीएच होगी वो लोअर हो जाएगी तो इस लोअर रेंज ऑफ पीएच के ऊपर एक एंजाइम जिसको हम फास्फोराइलेज एंजाइम का नाम देते हैं ये फास्फोराइलेज एंजाइम एक्टिवेट होगा और ड्यूरिंग डे टाइम या फिर इस गार्ड सेल के सॉल्यूशन में मौजूद जो ग्लूकोज की सब यूनिट होगी
उनको कन्वर्ट कर देगा इनटू किसके अंदर, स्टार्च के अंदर। तो स्टार्च हमारे पास जो है वो पॉलीसेकेराइड है, और ये पॉलीसेकेराइड जो होती हैं ये नॉन रिड्यूसिंग शुगर होती हैं। नॉन रिड्यूसिंग शुगर दे कैन नॉट एब्जॉर्ब इन द सॉल्यूशन ऑफ गार्ड सेल। तो जब ये गार्ड सेल के सॉल्यूशन के अंदर एब्जॉर्ब नहीं होंगी तो इसके नतीजे में इस गार्ड सेल के सॉल्यूशन के अंदर सॉल्यूट की कंसंट्रेशन कम हो जाएगी, यानी कि गार्ड सेल का जो सॉल्यूशन होगा वो डाइल्यूट होगा। तो जब गार्ड सेल का सॉल्यूशन जो होगा वो डाइल्यूट हो जाएगा तो इसके नतीजे में ये जो गार्ड सेल होगा, इस गार्ड सेल में मौजूद वाटर जो है वो अब किसके अंदर मूव करेगा, वो इस सराउंडेड एपिडर्मल सेल्स के अंदर मूव करेगा। तो जो ही वाटर इस गार्ड सेल से सराउंडेड एपिडर्मल सेल के अंदर मूव करेगा तो इस तरह क्या होगी, एंड ऑस्मोसिस होगी, एंड एग्स ऑस्मोसिस होगी, एग्स ऑस्मोसिस होगी, एग्स ऑस्मोसिस होगी। और इस एग्स ऑस्मोसिस के नतीजे में वाटर इंटर इन अ सराउंडिंग गार्ड सेल। तो जब वाटर सराउंडेड गार्ड सेल में इंटर होगा तो गार्ड सेल जो होंगे वो क्या हो जाएंगे, वो फ्लैसिड हो जाएंगे, फ्लैसिड हो जाएंगे। तो जब फ्लैसिड हो जाएंगे तो गार्ड सेल जो होंगे वो क्या हो जाएंगे, वो बिकम क्लोज हो जाएंगे, बिकम क्लोज, क्लोज हो जाएंगे। तो नेक्स्ट हमारे पास जो थ्योरी है जो कि मैकेनिज्म ऑफ ओपनिंग एंड क्लोजिंग ऑफ स्टोमेटा को एक्सप्लेन कर रही है वो है थ्योरी ऑफ पोटाशियम आयन ट्रांसपोर्ट, थ्योरी ऑफ पोटाशियम आयन ट्रांसपोर्ट। अब ये जो थ्योरी ऑफ पोटाशियम आयन ट्रांसपोर्ट जो है ये भी यही कहती है कि जो स्टोमेटा जो हैं ये ड्यूरिंग डे टाइम इन द प्रेजेंस ऑफ सनलाइट ओपन होते हैं, और ड्यूरिंग नाइट टाइम इन द एब्सेंस ऑफ लाइट स्टोमेटा जो हैं वो गेट क्लोज होते हैं। और ओपनिंग और क्लोजिंग ऑफ स्टोमेटा वो डिपेंड करती है गार्ड सेल के ऑस्मोटिक प्रेशर के ऊपर। अब जब गार्ड सेल के अंदर ऑस्मोटिक प्रेशर होगा, हाई होगा, तो उस दौरान सराउंडेड एपिडर्मल सेल से वाटर जो होगा वो गार्ड सेल के अंदर इंटर होगा और उस दौरान गार्ड सेल जो होंगे वो टर्जिड होंगे। तो जब गार्ड सेल टर्जिड होंगे तो स्टोमेटा जो होंगे वो ओपन हो जाएंगे, लेकिन जब गार्ड सेल का ऑस्मोटिक प्रेशर जो होगा वो कम होगा तो उस दौरान एग्स ऑस्मोसिस होगी, यानी कि गार्ड सेल में मौजूद जो वाटर होता है वो सराउंडेड एपिडर्मल सेल में चला जाता है, जिसके नतीजे में स्टोमेटा जो होते हैं वो फ्लैसिड हो जाते हैं और क्लोज हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं, क्लोज हो जाते हैं। अब यहाँ पे हम इस थ्योरी के मुताबिक जो एक्चुअल मैकेनिज्म है ओपनिंग एंड क्लोजिंग ऑफ स्टोमेटा का तो उसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो ये हमारे पास जो वो क्या है, ये गार्ड सेल है, ये हमारे पास गार्ड सेल है। अब ये थ्योरी ये कहती है कि ड्यूरिंग डे टाइम इन द प्रेजेंस ऑफ सनलाइट इस गार्ड सेल के क्लोरोप्लास्ट के अंदर, ये हमारे पास क्लोरोप्लास्ट के अंदर। अब इस क्लोरोप्लास्ट के अंदर इन द प्रेजेंस ऑफ सनलाइट कार्बन डाइऑक्साइड और प्लस वाटर ये एक दूसरे के साथ रिएक्ट करके ग्लूकोज बनाते हैं। क्या बनाते हैं, ग्लूकोज बनाते हैं। अब यही जो ग्लूकोज की जो सब यूनिट होती है ये ग्लाइकोसिडिक लिंकेज के जरिए कन्वर्ट हो जाती हैं इनटू किसके अंदर, स्टार्च के अंदर। अब ये जो स्टार्च होगा ये अब कन्वर्ट हो जाएगा इनटू फास्फोराइलेटेड हेक्सोज शुगर के अंदर, फास्फोराइलेटेड हेक्सोज शुगर के अंदर। और ये जो फास्फोराइलेटेड हेक्सोज शुगर जो होंगी ये अब कन्वर्ट हो जाएंगी इनटू फास्फो इनोल पाइरोरिक एसिड के अंदर। और ये जो फास्फो इनोल पाइरोरिक एसिड जो है ये जब कार्बन डाइऑक्साइड के साथ रिएक्ट करती है तो इसके नतीजे में गार्ड सेल के अंदर एक एसिड बनता है जिसको हम किसका नाम देते हैं, मैलिक एसिड का नाम देते हैं। अब ये जो मैलिक एसिड होगा ये डिसोसिएट होगा इनटू हाइड्रोजन आयन के अंदर और दूसरा मैलेट आयन के ऊपर, मैलेट
आयन के ऊपर। तो जो ही यहाँ पे हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन इस मैलिक एसिड की डिसोसिएशन की वजह से या ब्रेक डाउन की वजह से गार्ड सेल के अंदर ज़्यादा होगी, तो इसके नतीजे में गार्ड सेल के अंदर एक प्रोटॉनिक ग्रेडियंट डिवेलप होगा, एक प्रोटॉनिक ग्रेडियंट डिवेलप होगा। और इस दौरान इस गार्ड सेल की जो पीएच होगी वो भी क्या होगी, वो भी इंक्रीज होगी। तो जब प्रोटॉनिक ग्रेडियंट जो होगा वो गार्ड सेल के अंदर क्या होगा, डिवेलप होगा। तो फिर इस प्रोटॉनिक ग्रेडियंट की ये एक प्रॉपर्टीज होती है कि ये हाई प्रोटॉनिक ग्रेडियंट से लो प्रोटॉनिक ग्रेडियंट की तरफ जो वो शिफ्ट होता है। तो इस दौरान इस गार्ड सेल के अंदर डिवेलप होने वाला ये जो प्रोटॉनिक ग्रेडियंट होता है, ये गार्ड सेल से इस सब्सिडी सेल की तरफ या एपिडर्मल सेल की तरफ जो वो क्या होता है, वो ट्रांसपोर्ट होता है। क्या होता है, ट्रांसपोर्ट होता है। अब इसी दौरान हमारे पास इस सराउंडेड एपिडर्मल सेल या गार्ड सेल में मौजूद जो पोटेशियम आयन है, ये पोटेशियम आयन इन सब्सिडी सेल से इन गार्ड सेल के अंदर जो वो क्या होगी, वो इंटर होंगे। तो जो ही यहाँ से गार्ड सेल सब्सिडी सेल से पोटेशियम आयन गार्ड सेल के अंदर इंटर होते जाएंगे, तो इसके नतीजे में गार्ड सेल का जो ऑस्मोटिक प्रेशर जो होगा वो क्या हो जाएगा, वो हाई हो जाएगा। तो जब गार्ड सेल का ऑस्मोटिक प्रेशर जो होगा वो हाई होगा इन पोटेशियम आयन के गार्ड सेल के अंदर इंट्रेंस की वजह से, तो इस दौरान इन सब्सिडी सेल से या सराउंडेड एपिडर्मल सेल से वाटर जो होगा वो एंड ऑस्मोसिस के जरिए वो सब्सिडी सेल में आएगा। यहाँ से वाटर एंड ऑस्मोसिस के जरिए सब्सिडी सेल के अंदर आ रहा है। तो वाटर के एंड ऑस्मोसिस के नतीजे में, इस सब्सिडी सेल में आने के नतीजे में गार्ड सेल का जो ऑस्मोटिक प्रेशर होता है वो क्या हो जाता है, वो हाई हो जाता है। टर्गर प्रेशर जो होता है वो हाई हो जाता है, जिसके नतीजे में इसकी पेरिफेरल वाल के ऊपर प्रेशर एग्जर्ट होगा, और इसके प्रेशर एग्जर्ट होने के नतीजे में गार्ड सेल की जो आउटर वाल होगी वो बाहर की तरफ स्ट्रेच होगी, और स्टोमेटा जो होंगे वो क्या हो जाएंगे, वो ओपन हो जाएंगे। लेकिन ओपन हो जाएंगे, लेकिन नाइट ओपन हो जाएंगे। अब ड्यूरिंग नाइट टाइम ये हमारे पास गार्ड सेल हैं, यहां पे गार्ड सेल की ये सब स्टोमेटल कैविटी है, सब स्टोमेटल कैविटी है। अब ड्यूरिंग नाइट टाइम इन द एब्सेंस ऑफ सनलाइट, ये जो सब स्टोमेटल कैविटी होगी गार्ड सेल की, इसके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड की कंसंट्रेशन जो है वो ज्यादा हो जाएगी। तो जब इस गार्ड सेल की सब स्टोमेटल कैविटी के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड की कंसंट्रेशन ज्यादा हो जाएगी, तो सब्सिडी सेल में मौजूद जो प्रोटॉनिक ग्रेडियंट होगा, इस प्रोटॉनिक ग्रेडियंट की जो शिफ्टिंग होगी अक्रॉस द सब्सिडी सेल या एपिडर्मल सेल, वो क्या हो जाएगी, वो स्टॉप हो जाएगी। यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड की कंसंट्रेशन इस सब स्टोमेटल कैविटी के अंदर बढ़ने की वजह से यहाँ पे मौजूद जो हाइड्रोजन आयन है या जो प्रोटॉनिक ग्रेडियंट जो होगा वो इस सब्सिडी सेल के अंदर ट्रांसपोर्ट नहीं होगा। तो जब ये हाइड्रोजन आयन इस सब्सिडी सेल के अंदर ट्रांसपोर्ट नहीं होगा, तो इस दौरान इस सब्सिडी सेल से पोटेशियम आयन की जो ट्रांसपोर्ट होगी इस गार्ड सेल के अंदर, वो भी सीज हो जाएगी। और यहाँ पे इस पोटेशियम आयन की कंसंट्रेशन के बढ़ने की वजह से गार्ड सेल की जो पीएच होगी, वो पीएच ऑफ द गार्ड सेल जो होगी वो क्या होगी, वो इंक्रीज हो लो होगी। तो जब गार्ड सेल की पीएच होगी वो क्या होगी, वो लोअर होगी, अबाउट वो 5.6 होगी, और इस 5.6 पीएच के ऊपर एक इंपॉर्टेंट प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर हार्मोन, जिसको हम अब्सिसिक एसिड का नाम देते हैं, जिसको हम ABA से एब्रीवेट करते हैं। तो यहाँ पे इस लो पीएच रेंज के ऊपर अब्सिसिक एसिड जो है वो एक्टिवेट होगा, और जो ही अब्सिसिक एसिड जो होगा वो यहाँ पे एक्टिवेट होगा, तो इस अब्सिसिक एसिड की एक्टिवेशन की वजह से इस गार्ड सेल की ये जो मेम्ब्रेन होगी, इस मेम्ब्रेन की एक तो परमेबिलिटी, और दूसरी जो इसकी जो डिफ्यूजन रेट होगा, वो डिफ्यूजन रेट जो होगा वो क्या हो जाएगा, वो चेंज हो जाएगा। तो जब इस गार्ड सेल की मेम्ब्रेन का डिफ्यूजन रेट और परमेबिलिटी रेट जो होगा वो क्या हो जाएगा, वो चेंज हो जाएगा, तो इस दौरान ये जो सराउंडेड में एपिडर्मल सेल होंगे या पोटेशियम आयन होंगे, उन पोटेशियम आयन की ट्रांसपोर्टेशन को ये जो ABA हार्मोन जो होगा ये स्टॉप कर लेगा या इनहिबिट कर लेगा, जिसके नतीजे में
अब सराउंडेड एपिडर्मल सेल से पोटेशियम आयन जो होंगे वो गार्ड सेल के अंदर इंटर नहीं होंगे, लेकिन इस गार्ड सेल में मौजूद जो पोटेशियम आयन होते हैं वो इस गार्ड सेल के अंदर जो होंगे वो क्या हो जाते हैं, वो इंटर हो जाते हैं, और इसके नतीजे में गार्ड सेल का जो ऑस्मोटिक प्रेशर होगा वो डिक्रीज होगा। तो जब गार्ड सेल का ऑस्मोटिक प्रेशर जो होगा वो डिक्रीज होगा तो इसकी वाल के ऊपर, इस गार्ड सेल की वाल के ऊपर प्रेशर जो होगा वो अब रिलीज हो जाएगा, और इस तरह स्टोमेटा जो होंगे वो क्या हो जाएंगे, वो गेट क्लोज हो जाएंगे। तो ये था हमारे पास मैकेनिज्म ऑफ ओपनिंग एंड क्लोजिंग ऑफ स्टोमेटा। तो डियर स्टूडेंट, नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।